कुत्ते की आवाज निकालनी है दो तो औ औ, और अगर ज्यादा पिन दे दो तो औ। अस्सलाम वालेकुम अली। वालेकुम सलाम। ये भाई हमारे बहुत प्यारे भाई अली भाई हैं, इनकी आवाज़ बहुत प्यारी है। लेकिन मैं आपको गाना गा के नहीं सुनाऊंगा। तो भाई हमारे को गाना भी नहीं सुनना। हमारी एक रील शूट हो रही थी ना, उसमें कुत्ता मरी है, सही। तो कुत्ते की आवाज़ निकालनी है यार। माय गॉड, कुत्ते की आवाज कैसे निकालते हैं? से मेरा क्या फायदा। कैसे निकालेंगे भाई? वो निकाल दो ना आप कुत्ते की आवाज़। कुत्ता बोलता भी तो असल तीन चार तरीके में से असल में हम आपके पास इसी वजह से आए क्योंकि आप उसमें मिल भी रहे थे थोड़ा। तीन पे कुत्ता बोलता है, एक बोलता है भौ भौ, उसको अगर थोड़ा सा और पिन दे दो तो औ औ, और अगर ज्यादा पिन दे दो तो औ औ औ।